ना आदि हूं ना अंत हूं, मैं ही शून्य, मैं ही अनंत हूं। सजने का शौक देवों को होगा, मैं तो शमशान की राख से भी खुश रहता हूं। जब डमरू बजता है तो दिल नहीं पहाड़ धड़कते हैं। हर हर महादेव। अध्याय पहला। जब सागर मथा गया अमृत से पहले मृत्यु का तथास्तु कहा गया। निकला हलाहल तो देवों की सांसें अटकी, सृष्टि जलने लगी, उम्मीद की डोर थी चटकी। त्रिदेव भी थे चिंतित, कोई न आया आगे। तब कैलाशी उठे अपनी समाधि से जागे, उठाया जहर का प्याला बिना किसी भय के, रोक लिया कंठ में खातिर इस जगत के। गला हुआ नीला पर जीवन दान दे दिया, नीलकंठ बनकर स्वयं काल को भी पी लिया। अध्याय दूसरा। जब ओंकार नभ से उतरा, गंगा का वेग था, धरती को था खतरा। बोली बहा ले जाऊंगी जो सामने आएगा, ब्रह्मांड में मुझे अब कौन रोक पाएगा। योगी ने खोली जटाएं जैसे आकाश बिछाया, उस उद्दंड वेग को बालों में उलझाया। घमंड टूटा नदी का वो घनघोर वन में खो गई, एक बूंद छोड़ी शिव ने तो धरती पावन हो गई। प्रलय को बांधा जटाधर खिलाए, विनाश को रोककर जीवन के रास्ते बनाए। बम बम भोले गूंजता ब्रह्मांड, जब नाचे वो तो होता कांड प्रचंड है। रुद्र हूँ महाकाल हूँ, मैं ही संहार हूँ, अधर्म पर सृष्टि का आखिरी प्रहार हूँ। अध्याय तीसरा। जब समाधि टूटी थी, कामदेव की मति उस क्षण तो रूठी थी। चलाया पुष्प बाण, योगी का ध्यान भटकाने चला था वो अज्ञानी। महादेव को हराने भूल गया वो पामर, किससे है उसका पला। जब खुली तीसरी आंख तो फूटा सिर्फ ज्वाला, एक पल में भस्म हुआ वो रति का स्वामी। क्रोध ऐसा था कि कांप उठे तीनों गामी, राख कर दिया उसे जो मन को भरमाता है। त्रिनेत्रधारी का गुस्सा ऐसा ही आता है। अध्याय चौथा। ये किस्सा है महाविनाश का, सती के अपमान पे शिव के उस प्रकोप का। कूदी वो अग्निकुंड में पिता के दम पे कारण, जगह वो रुद्र करने पाप निवारण। उखाड़ी जटापट की जमीन पर जोर से प्रकट हुए वीर भद्र, प्रलय के उस छोर से यज्ञ किया विध्वंस। दक्ष का शीश काटा, शव उठाकर कंधे पे अंबर को था डांटा। वो पहला तांडव था दुख और अंगार का, वो असली रूप था प्रलंकारी अवतार का। पांचवा। जब लंकापति का मान बढ़ा, सोचा कैलाश उठा लूं वो झूठा अभिमान चढ़ा। हाथ लगाए परे पद को वो जोर से गरजा था, भूल गया कि उस पर तब पे ईश्वर उसका बसा था। महादेव मुस्कुराए बस पैर का अंगूठा दबाया, रण की चीखों ने दशों दिशाओं को हिलाया। दब गया वो पर्वत में अहंकार, चूर हुआ सालों तक रोया, तब जाके वो मंजूर हुआ। शिव तांडव स्तोत्र गा के वो भक्त महान बना, गिरा जब चरणों में तब लंका का वो शान बना। कहानियां अनेक पर सत्य केवल एक माथे पे, जिसके चंद्रमा और गले में स्नेक जो शून्य से उपजा और शून्य में समाएगा। आखिर में हर कोई उसी राख में मिल जाएगा। न डरो अंत से, वो तो नई शुरुआत है। शिव के सिवा यहाँ किसकी क्या औकात है।